नमस्कार जी। आज आपका फिर एक बार छोटू लाल की किचन में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं, इसको कहेंगे चिकन साग वाला, या इसको कहेंगे चिकन पालक, या इसको हम कह सकते हैं पालक चिकन वाला। और अब आप देखिए, इसको एक नए तरीके से हम बना रहे हैं। ये हमने कुछ 900 ग्राम करीबन चिकन ले लिया है। इसको हमने सिरका में डाल के 15 मिनट डुबो के रखा। फिर उसके बाद साफ पानी से साफ कर लिया। साफ करने के बाद में हमने इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल मिलाया और हल्दी, नमक और थोड़ी सी लाल मिर्ची, इसको मिला के हमने करीबन 1.5 घंटा इसको मैरिनेट किया हुआ है। ये देखिए, ये मैरिनेट हो गया है। फिर हमने पालक ली है। इस पालक को हमने अच्छी तरह से साफ करके धो के स्टीम कर लिया है। ये स्टीम करके हमने इसको मिक्सी में थोड़ा ग्राइंड कर लिया है। ये हमने प्याज ले लिए थे, तीन प्याज को हमने कुकर में थोड़ा इसको बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के बाद थोड़ा इसको मैश कर लिया। अब ये है जी टमाटर की पूरी। टमाटर की पूरी हमने बना के मिक्सी में ग्राइंड कर ली। और ये है लहसुन और अदरक की पेस्ट, ये हमने आपको दिखा दिया। आइए अब आगे की हम आपको विधि दिखाते हैं। देखिए जी, हमने सरसों का तेल ले लिया है और इसको हमने गर्म कर लिया है। इसके अंदर हम मसाले डालने जा रहे हैं। तेज पत्ता डाल दिया है, ये हमने 2 मोटी इलायची डाल दिए हैं, ये हमने दालचीनी के एक टुकड़ा डाल दिया है, ये हमने थोड़ी लौंग डाल दिए हैं, ये हमने इसमें चीज़ें डाली हैं। इसको 2 मिनट हम पकने देंगे। और दूसरा क्या है, इसको जो है तेल को थोड़ा पकना चाहिए, उसके बाद में हम डालेंगे। ये जो मसाले डाले थे वो बिल्कुल ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें हम जो हमने प्याज मिक्सी में वो किया था वो मिलाने जा रहे हैं। ये आप देखिए, ये हमने अब इसको हम थोड़ा थोड़ा हिला। देखिए जी, अभी प्याज पक रहा है। अभी भी आप देख सकते हैं बुलबुले उठ रहे हैं, इसका मतलब इसमें पानी है। अदरक लहसुन की पेस्ट मिलाने जा रहे हैं ताकि वो भी अच्छी तरह पक जाए। ये हमने पेस्ट मिला दी है, इसको थोड़ा हिलाते रहेंगे। देखिए जी, प्याज कितना शानदार भुन गया है, एकदम ब्राउन हो गया है। ये जो आप बुलबुले देख रहे हैं ये सरसों के तेल की वजह से हैं। और दूसरा, ये ज़्यादातर जो इस तरह फॉग उठती है वो लहसुन की वजह से होती है। देखिए, अब इसमें हम चिकन डाल रहे हैं। हमने वो जो मैरिनेट किया था, वो जो मैरिनेशन ने अपना पानी छोड़ा, चिकन ने छोड़ा, वो हमने नहीं डालना है। हमने खाली इसमें से चिकन निकाल के डाल देना। ये हमने देखिए चिकन डाल दिया है। अब इसको हम हल्की आग पे पकने के लिए छोड़ देंगे। देखिए जी, हमने चिकन डाल दिया है। अब ये करीबन 15-20 मिनट के लिए हम इसको पकने देंगे। उसके बाद फिर आपको आगे दिखाते हैं। देखिए जी, अब हमने इसको चिकन को अच्छी तरह से ढक दिया है ताकि इसकी स्टीम से ये चिकन जो है वो गल जाएगा। देखिए जी, चिकन जैसा हम चाहते थे हल्का ब्राउन हो गया है। अब आप इसमें टमाटो की पूरी मिलाने जा रहे हैं और फिर इसको करीबन 5-10 मिनट पकाएंगे। ये देखिए, हमने टमाटो को पूरी मिला दी है और गैस को थोड़ा सा तेज कर देंगे और इसको पकने देंगे। अब हम इसमें जी 2 चमचे पिसा हुआ धनिया मिलाने जा रहे हैं। ये हम आपको बताना चाहते हैं कि धनिया आप हमेशा बहुत पहले मिलाइए ताकि धनिया भुन भी जाए, पक भी जाए और मिक्स भी हो जाए और पूरे चिकन में अपना टेस्ट और फ्लेवर डाल दे। ये देखिए, हमने मिला दिया है। देखिए जी, अब हम आपको दिखाते हैं कि बिल्कुल पक गया है। ये अब हम इसको खोल रहे हैं। अब देख सकते हैं टमाटर की पूरी जो हमने डाली थी अच्छी तरह से पक गई है। अब हम इसमें जो है वो पालक की जो हमने पूरी बनाई हुई है, जो पालक को हमने स्टीम करके मिक्स कर लिया था, वो डालेंगे। इससे पहले आपको हम इसको अच्छी तरह से हिला के दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा मसाला भुन गया है और कितना अच्छा चिकन जो है वो भी भुन गया है। अब हम इसमें, इससे पहले कि हम पालक की पूरी डालें, इसमें हम नमक, मिर्ची और गरम मसाला 3 चीज़ें मिलाने जा रहे हैं।
ये देखिए हमने नमक मिलाया है, हमने करीबन नमक इसमें पालक डालनी है तो इसलिए हमने करीबन 1.5 चमचा मिलाया है। नमक आप अपने हिसाब से मिलाइएगा। ये हमने थोड़ी लाल मिर्ची डाल दी है थोड़ा तीखा बनाने के लिए। अब इसमें हम थोड़ा गरम मसाला मिलाएंगे और फिर इसमें हम थोड़ी सी ना देगी मिर्च भी मिलाएंगे टेस्ट के लिए और थोड़ी सी कलरिंग के लिए। इसको हम अभी अच्छी तरह से हिला लेते हैं। ये आप देखिए अभी इसको हम हिलाएंगे और अच्छी तरह हिलाने के बाद इसमें हम ज़्यादा देर इसको हम नहीं रखेंगे, क्योंकि एक बार आप अगर मिर्ची मिलाते हैं ना तो आपको या तो उसमें पानी डालना है या आपने और चीज़ें डालनी है ताकि मिर्ची जो है ना वो काली नहीं हो जाए। अब इसमें हम लाल मिर्ची डालने वाले हैं, देगी मिर्च। ये देखिए अब हम देगी मिर्च डाल रहे हैं। हम देगी मिर्च डाल रहे हैं इसमें। ये हमने देगी मिर्च मिला दी है बस जी। अब इसमें हमने कुछ नहीं मिलाना है, इसको अच्छी तरह हिला लेना है 1 मिनट के लिए। हिलाने के बाद में अब हम इसको अच्छी तरह से हिलाएंगे 1 मिनट 1.5 मिनट इसको पकाएंगे। उसके बाद में हमने इसमें मिला देनी है जो हमने पालक स्टीम की थी और उसको थोड़ा सा हमने मिक्सी में मिक्स कर लिया था। ये देखिए अब मिला रहे हैं। ये देखिए कितनी अच्छी और ग्रीन कलर है, इसमें हमने मिला दिया है। अब हम इसको हल्की आग में इस पालक को भी पकने के लिए छोड़ देंगे। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जी, देखिए पालक मिक्स करने के बाद कितना अच्छा कलर, कितना अच्छा टेक्सचर आ रहा है। कहीं पे एकदम लश ग्रीन है और कहीं पे थोड़ी ग्रेवी दिखाई दे रही है। अब ये जो बुलबुले उठ रहे हैं ये पानी के हैं, इसको हमने अच्छी तरह से हल्की आग पे पकाना है। देखिए जी अब ये हम आपको दिखाते हैं कितना बढ़िया कलर और कितना अच्छा चिकन गल गया है। ये आप देखिए जितना भी तेल था इसने सारा तेल छोड़ दिया है, सारा तेल ऊपर आ गया। अब हम आपको हिला के दिखाते हैं इसको, फिर उसके बाद हम इसको डिश आउट करेंगे। ये आप देखिए कितनी अच्छी स्मेल आ रही है। देखिए जी हमने डिश आउट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब आपने अगर इसको डिश में डालना है और सर्व करना है तो आपने क्या करना है, इसको 10 मिनट 5 मिनट ऐसे रखा रहना है। सारा जो तेल है वो ऊपर आ जाएगा। आपको जितना तेल खाने में अच्छा लगता है उतना रखिए, बाकी निकाल लीजिए। ये आप देखिए ये तेल धीरे धीरे बिल्कुल जितना भी इसमें तेल है सब ऊपर आ जाएगा। देखिए जी पालक चिकन साग वाला, जो भी आप इसको कहिए, पक के बिल्कुल तैयार है। और मैं आपसे कह सकता हूँ मैंने टेस्ट किया है, बहुत ही बढ़िया बना है। आप एक बार बनाएंगे तो ये मैं आपसे कह सकता हूँ कि आप उंगलियां भी चाट जाएंगे। आप इसको जरूर एक बार सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और आइकॉन को प्रेस करिए ताकि हमारे सारे नए वीडियोस आपको मिलते रहे। हमने बहुत सारी वीडियो जो है अभी डाले हैं हाल ही में, और आने वाले दिनों में और अच्छी अच्छी चीज़ें हम डालने वाले हैं। तो आप देखिए इसका कितना अच्छा इसका कलर आ चुका है। मैं आपसे कहूँगा कि आप चिकन साग वाला, चिकन पालक वाला एंजॉय करिए।